रिवायत के लफज हैं नबी करीम वसल्लम ने फरमाया कुर्बानी के जानवर का खून जमीन में बाद में गिरता है जमीन पर लेकिन वो कुर्बानी अल्लाह के यहाँ मकबूलियत के मकाम पर पहले पहुंच जाती है अब अगले लफ्ज देखें अगले क्या है अगले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लिहाजा तुम कुर्बानी खुश दिली से करो क्या कहा जी ये लफज बड़े नबी करीम सल्ला देखे कब के बोले आज अगर जायजा ले ना तो कई लोग तंग दिली करते हैं कुर्बानी करते हुए एक तो कई ऐसे वो बोझ समझते हैं वो समझते पता नहीं जैसे हमारे ऊपर ये बोझ बन गया है तो हमने उसको उतारना है और वो तंगी समझ के कुर्बानी करते हैं बताएं जी अल्लाह हमारी अल्लाह को हमारी कुर्बानी की क्या जरूरत है अल्लाह के यहाँ कोई कमी है वो खालिक है वो मालिक है वो राजिक है वो सब बादशाहों को बादशाह है सब ताकतवरों से भी ताकतवर है और हमारी सोच होती है पता नहीं अल्लाह को हमारी कुर्बानी की भूख है जायदाद भी दी इस बंदे को मैंने आला किस्म की नेमतें भी दी अब मैं देखता हूँ मेरे रस्ते में खर्च करने की बारी आती है तो फिर ये क्या करता है वो दिल दिल का जायजा लिया करें कि मेरे दिल के अंदर क्या है तंग दिली है या खुश दिली है याद रख ले जब भी अल्लाह के रस्ते में खर्च करने की बारी आए ना कभी भी दिल छोटा ना करे कभी भी तंग दिली का मुजाहरा ना करें उस वक्त फौरन सोच ले तो कुछ भी नहीं था मैं तो सांस नहीं ले सकता अपनी मर्जी से मैं चल फिर नहीं सकता ये सारा कुछ देने वाला कौन है मेरा अल्लाह है और जब उसके रस्ते में खर्च करने की बारी आए तो मैं क्यों तंग दिली करूं मैं क्यों अपने दिल को सख्त करूं क्यों इसको बोझ बनाऊं मैं खुश दिली से कुर्बानी करूंगा मैं अल्लाह के हुजूर अगर किसी बंदे के पास इतनी मालियत नहीं भी है इतनी मालियत नहीं भी है इससे कम है अगर वो कर सकता है तो वो भी कर ले हिस्सा डाल सकता है तो हिस्सा डाल ले अल्लाह के हजूर नीयत देखी जाती है ना अल्लाह नीयत देखेगा कि मेरे बंदे के पास माल इतना है कोई नहीं था जो निशाब तक पहुँच जाए लेकिन उसके बावजूद भी इसके अंदर ख्वाहिश है इसके अंदर इसका दिल कर रहा इसको है इसको शौक है कि मेरे रस्ते में कुर्बानी करे फिर भी इसके बावजूद मेरे रस्ते में जानवर जिबा कर रहा है फिर भी मेरे रस्ते में कुर्बानी, अगर जानवर पूरा नहीं ले सकते तो हिस्सा बंदा डाल ले हिस्सा तो भाई हिस्सा हजार हिस्सा है वो हिस्सा बंदा डाल ले इसलिए कुर्बानी खुश दिली से करे।